ये है हमारा कलाम में कमरा। भाई साहब जंगल में मंगल ही लग रहा है मुझे, और ज़बरदस्त रूम है। और मैं अभी आपको टेरेस से भी व्यू भी दिखाता हूँ। हेलो गुगू, व्हाट आर यू डूइंग? सर्दी लगी। सर्दी लगी। ओके, दिस इज द व्यू फ्रॉम दिस टेरेस। ये बादलों के पीछे यहाँ पर बिल्कुल सामने फलक शेर चोटी है, जो यहाँ पे सवात की सबसे ऊंची चोटी। और यहाँ पे पशु कौंस की तरह अगर आपको नज़र आ रहा हो ना, तो बादल बहुत ज़्यादा हैं। बहुत ज़बरदस्त किस्म की चट्टानें हैं यहाँ पर। अभी मैं लगाता हूँ 800 mm, फिर देखते हैं ऊपर क्या हो रहा है। दिस इज द व्यू।